हिचकी की समस्या से कई बार हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। खाना खाते-खाते भी हमारे साथ ये समस्या उत्पन्न हो जाती है। हम इस समस्या को बहुत ही सरल और आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। श्वास क्रिया योग के माध्यम से आप इसे 10 से 12 सेकंड में गायब कर सकते हैं। आपको कैसे करना है, चलो मैं बताती हूँ। जब भी आपको ये समस्या शुरू हो तो आपको एक गहरा लंबा श्वास खींचना है और उसे अपने गले में 10 से 12 सेकंड तक रोकना है। उसके बाद देखेंगे आपकी समस्या चुटकियों में गायब हो जाती है।